सबसे उचित विकल्प चुने। ठीक है, क्या कह रहा है कि सबसे उचित विकल्प चुने, संवेग में डैश होता है। आप जानते हैं कि संवेग आपका जो संवेग हुआ, संवेग आपका सदिश राशि है। कौन राशि है? सदिश राशि है। इसमें क्या होगा? इसमें आपका दिशा भी होगा और क्या आपका परिणाम भी होगा, उसी को परिमाण पढ़ते हैं। आपका इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर जाएगा आपको सी नंबर, क्योंकि जो संवेग होता है क्या है आपका? सदिश राशि है। ठीक है, क्लियर? एक ग्रुप बी में आया हुआ क्वेश्चन है, बात है।